जी दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कि आज हम मेट्रो स्टेशन ट्रेन के अंदर जो उसकी रोड है यानी कि उसमें हम जा रहे हैं। यानी कि पीछे भी कोई मेट्रो स्टेशन बस नहीं है और आगे भी नहीं है। यानी कि ये बच्ची चौक का एरिया है, बिल्कुल खाली है। तो आप देख सकते हैं हमारे बाहर की तरफ गाड़ियाँ जा रही हैं, दूसरी साइड पे भी गाड़ियाँ जा रहे हैं, लेकिन हम दरमियान वाली सड़क रोड के अंदर मौजूद हैं जो कि बिल्कुल सुनसान पड़ी है। आप तो एक वो आगे साइकिल एक जा रही है और एक मेरी फ़ोन एक्स साइकिल है। तो यहाँ पे कितना ही मज़ा आ रहा है साइकिल चलाने में, ये देख सकते हैं। दूसरी तरफ भी ट्रैफिक, दोनों तरफ ट्रैफिक। तो हमें पता नहीं बाहर एग्जिट का रास्ता कहाँ से मिलेगा। अभी फ़िलहाल हम बत्ती चौक की तरफ जा रहे हैं। हमें यहाँ पे लेफ़्ट साइड बाहर निकलना है, जहाँ से जैसे रस्ते जा रहे हैं शायद हमें मिल जाए। ये एक रास्ता हमें मिल गया है, इसको हम देखते हैं। नहीं यार, ये थोड़ा सा काफ़ी ऊंचा रास्ता है। ये पीछे वाला आप एरिया देख सकते हैं और यहाँ पे आप आगे वाला, और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आगे भी आपको नजर आ रहे हैं। बाहर निकलेंगे कब कोई आइडिया नहीं हमें।